भी वार्म अप भी नहीं करता है कभी, मीट होमवर्क पढ़ा इज कभी बेटर नहीं करता, लिसनिंग। घर निकला जाता है बाहर। अब तो स्कूल सारी स्टार्ट हो गई है, आपको आना है स्कूल? अब आपको मैं बुला सकती हूँ? आना है आपको स्कूल? आप नहीं अकेले को बुला लूंगी तो फिर पढ़ाई करो घर पे बैठ के, ठीक है अच्छे से। चलो नाउ एवरीवन विल टेक आउट योर ब्लॉसम कोर्स बुक, ब्लॉसम कोर्स बुक पेज नंबर 67, ब्लॉसम कोर्स बुक पेज नंबर 67। Write today's date 10-2-22. Write today's date 10-2-22. 1 minute. Blossom course book page number 67. So what we have to do here, 1 minute. Before number, we have to write before number, right? So now next turn is of Navya. Navya, unmute. What will come before number 44? 44 से before number कौन सा आएगा? 50 से बोलो। 50, 48, 47, 46, 45. 44, 43. 43, very good. 4, 3, 43. Next. Next is Pooja. Sorry, Nupur. Nupur, unmute. Nupur, 47. What will come before number 47? What will come before number 47? 45, 46, 47. मेरे साथ करो बैकवर्ड काउंटिंग 50, 49, 48. बोलो Nupur, you need to practice backward counting, okay? Practice backward counting every day, okay? Chalo, Pujan, unmute. Pujan, what will come before number 46? Pujan, what will come before number 46? Yeah. 46 ke pehle. Ye wala. 46 ke before. Bolo beta. Yeah. Aidu tari book ma che jo 46 lakhyu che ne. 5. Bolo. 45. श्रेयान अनम्यूट। श्रेयान, व्हाट विल कम बिफोर नंबर 43? Shreyan, are you there? 42, yes. 42! Now, next. Okay, beta, okay. Swara, unmute. Swara, what will come after number 45, beta? 45 ke baad mein kya aayega? 46. Very good. Vrund, what will come after number 41? Vrund.
42 ma'am. 42, very good. Okay, again, are we unmute? Are we, what will come after number 47? Answer 47. After number 47, which number will come? After 48. Okay, very good. Mute karo abhi. Ansh, what will come after number 49? After number 50. 50, very good. Very good. All done? Yeah. Now move to next page. Okay, now next page. Page number 68. Yeah, okay. Okay, okay, done. But we have to do one more page. So go to turn the page. Page number 6868. Turn to page number 6868. Write today's date 10-2-22 on page number 68. So here we have to write between numbers. Between numbers, right? So, Dishan, unmute. Dishan, what will come between number 7 and 9? Between 7 and 9? 8. 8, very good. Okay, next, Garvit, what will come between number 18 and 20? 19, very good. Harshali, unmute. Harshali, what will come between number 26 and 28? 27, very good. Harshvardhan, what will come between number 31 and 33? Bolo. Spoon. 3 to 32. Okay, very good. Yes, 3 to 32. Judge, what will come between number 39 and 41? 40 Jia, 4, 7, 47, 49. Okay, if you are finished, you will check the answer. Jia, 47 and 49. What will come between number 47 and 49? 48, 48. Very good. Jianshu, what will come between number 36 and 38? 37. Very good. Vrund, what will come between number 15 and 17? 15. हाँ तो second time chance आ सकता है Vrund. 15 and 17 के between. Two. 15. 16. Okay, very good. Very good.
आज सबका टू टू टाइम्स टर्न आने वाला है. ओके सो डोंट वरी. ओके चलो, तो आपने इतने अच्छे से फटाफट लिखा है ना, तो मैम आपको देगी एक सेकेंड. वेट अ मिनट. हाँ ठीक है. पिछली बार जिसपे लेम्बो पहली सब्जेक्ट थे के वो सुन. हाँ रुको ना एक मिनट. मैच द फॉलोइंग. एक सेकेंड ना. हेलो मैम. ओके मैच द फॉलोइंग. Produces food. एक मिनट बेटा एक सेकंड. Buys and uses food. Durable goods. Goods that can be used repeatedly. Non-durable goods. Goods that cannot be used. Write it in a chat box. आपको जो चाहिए ना write it in a chat box. Okay. Today we are going to learn about transportation. What we are going to learn? We are going to learn about transportation. What do you mean by transportation? क्या मतलब है transportation का? मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना. Okay? आप कहीं बाहर जाते हो, कोई भी, या तो person, या तो हम खुद जाते हैं, या हम सामान भेजते हैं. वो सारी चीजें क्या होती है? वो use होता है transportation की mode से. ठीक है. देर आर थ्री मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. ओके वन इज लैंड. क्या यूज करते हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए पता है आपको? वी यूज व्हीकल्स राइट. अगर आपको स्कूल आना है तो आप क्या करोगे? या तो मम्मा पापा आपको कार में ड्रॉप करेंगे, मतलब आप घर स्कूल आ रहे हो, एक जगह से दूसरी जगह मूव हो रहे हो, तो उसके लिए आप क्या यूज कर रहे हो? व्हाट इज द मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन? Either you come by car, you come by two wheeler, that is bike hai, ya Activa hai, ya scooty hai, or you can come by four wheeler, van se aa sakte ho, theek hai? So that is called transportation. Or there are three modes of transportation. Okay, one is land transportation, matlab jo vehicles land pe chalte, road pe chalte, usse kehte hai land vehicles. फिर सेकेंड है वाटर व्हीकल्स. वाटर व्हीकल्स मतलब जो पानी में चलते हैं, ठीक है, लाइक शिप है, बोट है, दे आर कॉल्ड वाटर व्हीकल्स. एंड थर्ड इज एयर व्हीकल, जो हवा में उड़ते हैं, राइट, लाइक हेलीकॉप्टर, एरोप्लेन. तो आज हम इसी के रिलेटेड वी आर गोइंग टू स्टडी. सो एवरीवन विल टेक आउट योर ब्लॉसम कोर्स बुक. Blossom course book page number 9797. Blossom course book page number 9797. एक जगह से दूसरे जगह जाना है उसे कहते हैं ट्रांसपोर्टेशन. आइदर हम पर्सन्स मूव कर सकते हैं, मतलब हम लोग एक जगह से दूसरी जगह जाना जाए, या हम कोई भी सामान को एक जगह से दूसरी जगह भेजे. और जो चीजें हम यूज करते, जो व्हीकल्स हम यूज करते हैं, उसे उसे कहते हैं ट्रांसपोर्टेशन मोड ऑफ 97. उसे कहते हैं मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. हम जो व्हीकल यूज करते हैं दैट आर कॉल्ड मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. देर आर थ्री टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. देर आर थ्री मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. फर्स्ट इज लैंड ट्रांसपोर्टेशन, मतलब जो व्हीकल्स जमीन पे चलते हैं, जो व्हीकल्स ऑन रोड चलते हैं. फिर है वाटर व्हीकल्स, जो पानी में चलते हैं, और एयर व्हीकल्स, जो हवा में उड़ते हैं, राइट. नाउ फर्स्ट वी विल लर्न अबाउट लैंड ट्रांसपोर्ट. लैंड ट्रांसपोर्ट में हम क्या यूज कर सकते हैं? द वेरी फर्स्ट थिंग इज बाईसाइकिल, राइट. साइकिल पे एक जगह से दूसरे जगह हम इजिली जा सकते हैं, ठीक है, विद इन सिटी.
within city it is easy to go by bicycle, right? Then we have van. Then we have van. जब स्कूल आना है तो आप कभी कभी अगर बहुत दूर रहते हो तो वैन में आओगे स्कूल, राइट? अब तो स्कूल आई नहीं हो, होपफुली नेक्स्ट ईयर आप स्कूल आओगे, स्कूल में आके पढ़ने वाले हो, पता है आपको? तो काफी बच्चे हैं जो वैन में आएंगे, ठीक है? चलो, वैन के कितने व्हील्स होते हैं पता है आपको? हाउ मेनी व्हील्स? वैन के कितने व्हील? फोर व्हील्स. यस, नाउ म्यूट एवरीवन. ओके ओके, म्यूट योरसेल्फ. ओके, म्यूट योरसेल्फ. देन वी हैव कार. देन वी हैव कार. कार के भी होते हैं, इट हैज फोर व्हील्स, राइट? एंड इट इज आल्सो लैंड ट्रांसपोर्ट बिकॉज ऑल दिस व्हीकल्स रन ऑन रोड. ऑल दिस व्हीकल्स रन ऑन रोड, लैंड पे दौड़ते. देन वी हैव बस. अगर हमें लॉन्ग डिस्टेंस है थोड़ा सा, एंड इफ वी डोंट वॉन्ट टू गो बाय कार, then we can go by bus. We can go by bus. Bus is a public transport, right? Bus is called public transport. ठीक है, हमारी खुद की बस नहीं होती है कि चलो यहाँ से यहाँ जाना है तो हम बस में बैठ के चले गए, right? कार होती है तो हम कार में बैठ के जा सकते हैं, but बस में public के लिए open होता है. It's a public transport. And ये भी road पे चलती है, इसलिए it is called land transport. फायर इंजिन. फायर इंजिन हम कब बुलाते हैं? व्हेन वी कॉल फायर इंजिन? जब आग लगती है तब. जब जब आग लगती है तब हम फायर इंजन बुलाते हैं. आप सब ने नर्सरी में पढ़ा है ये, है ना? जब आग लगती है तब वी कॉल फायर इंजन. देन वी हैव ट्रेन. मैंने एक बार ना क्या देखा था पता है? बाजू में ना एक आग जली थी बहुत खतरनाक वाली. और फिर अच्छा ऐसा फिर फायर इंजन को बुलाया होगा, है ना? जी अंशु, अभी आप अनम्यूट नहीं करोगे, ओके? मैम इज टीचिंग समथिंग, राइट? सो यू विल पे अटेंशन. चलो, नाउ नेक्स्ट इज ट्रेन. ट्रेन इज अ लैंड ट्रांसपोर्ट, बट ट्रेन रोड पे चलती है. ट्रेन किस पे चलती है? ट्रेन रन्स ऑन ट्रैक. ट्रैक, यस. ट्रेन रन्स ऑन ट्रैक. It is land transport क्योंकि वो जमीन पे चलती है, but it's not run, it does not run on road, it runs on track, right? So train runs on track. अगर हमें एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाना है और थोड़ा जल्दी पहुंचना है, ठीक है, अगर हम कार से जाते हैं ना, अगर यहाँ से हमें मुंबई जाना है तो if we go by car it will take time, it will take 10 hours, but if we go in train it will take 6-7 to 8 hours, right? So it is safe. Train is safe. By traveling in train, train. Is train. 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 Okay. Then we have carriage. पहले के जमाने में जब जब ब्रिटिश रूल हुआ करता था ना, जब ब्रिटिश रूल हुआ करता था ना, at that time carriage use होते था. To move from one place to another place, okay? एक जगह से दूसरी जगह जाना हो ना तो कैरियज यूज होता था. फिर है स्कूटर. स्कूटर, एक्टिवा, बाइक. कितने व्हील्स होते हैं ये सारे व्हीकल्स में? स्कूटर, एक्टिवा, बाइक. टू व्हील्स होते हैं, यस. ओके ओके, सो it also runs on road and it is land transport, so it is called land transport. Now this is ambulance. Two ambulance wheels. Two wheels. Ambulance
Okay, beta. Okay, mute yourself. Ambulance has four wheels. Okay, and ambulance की siren तो आपने सुनी होगी. और आपको पता है, ambulance जब भी आती है ना, if we are on road, if we are going somewhere, तो we have to give way to ambulance. अगर हमारे पीछे ambulance है ना, तो हमें उन्हें रास्ता देना होता है. हम ambulance कब बुलाते हैं? कौन बुलाता है ambulance? किस लिए बुलाते हैं? हम इसको बुलाना होता है उसमें ना, इसलिए उसमें कोई मतलब कोई इमरजेंसी होती है ना, जब होता है ना तो उसको लाते हैं. हाँ, कोरोना भी होता है, बीमार नहीं. अगर कुछ मेडिकल इमरजेंसी होती है ना, जैसे बहुत मतलब उठ नहीं पाते हैं, कुछ ऐसी डिजीज होती है ना जिसमें जरूरत पड़ती है, वो खुद नहीं जा सकते हैं, तब एम्बुलेंस बुलाते हैं. जब पेशेंट, जैसे हमें फीवर होता है तो हम खुद जा सकते हैं डॉक्टर के पास, राइट? देन वी डोंट कॉल एम्बुलेंस. बट कुछ ऐसी बीमारी हो जाती है जहाँ पे हम खड़े भी नहीं हो पाते हैं, एट दैट टाइम हम खुद नहीं जा सकते डॉक्टर के पास, सो वी कॉल्ड एम्बुलेंस. ओके, एंड वन थिंग यू ऑल हैव टू कीप इन योर माइंड कि अगर आप कहीं भी बाहर हो ना, मम्मी पापा के साथ भी, तो जब भी अगर एम्बुलेंस हमारे पीछे और साइरन बज रही हो ना, तो हमें उनको वी हैव टू गिव वे टू देम, उनको रास्ता देना चाहिए, ठीक है? सो दैट इट कैन रीच टू द पेशेंट अर्लियर. ओके, सो दिस इज एम्बुलेंस. नाउ दिस इज ट्रक. व्हिच व्हीकल इट इज? इट्स अ ट्रक. ट्रक इज नॉर्मली यूज्ड टू कैरी गुड्स. ओके, ट्रक में सामान हम एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं, ठीक है? जैसे कि अगर हम बड़ौदा से शिफ्ट हो रहे हैं, बड़ौदा को ट्रांसपोर्ट. हाँ, ट्रक कहाँ यूज होता है? जैसे अगर हम बड़ौदा छोड़ के हम सूरत ट्रांसफर जा रहे हैं, सूरत रहने जा रहे हैं, तो हम हमारा सामान किस में ले जाएंगे? विविर carry our good, we will carry our things. We will carry our goods in truck. Okay. फिर टेम्पो भी होता है. टेम्पो इज ऑल्सो लैंड व्हीकल, लैंड ट्रांसपोर्ट. टेम्पो में छोटी, जैसे हमारे घर पे फ्रीज आया है, रेफ्रिजरेटर आया, तो वो किस में आता है? इट कम्स इन टेम्पो. उसके लिए इतनी बड़ी ट्रक नहीं चाहिए. It comes in tempo, right? So tempo is also used to carry goods from one place to another place, and it is also land transport. अब हमारे पास कोई भी vehicle नहीं है, तो हम क्या use करेंगे? We have auto rickshaw with us, right? Auto rickshaw में हम easily travel कर सकते हैं from one place to another. If we don't have any vehicle, right? And auto rickshaw ke kitne wheels hote hai? It has three wheels. Auto rickshaw has three wheels, right? Then we have crane. Ye kya hai? This is called crane. Crane kahan use hoti hai? Crane jab bahut heavy machines hote hai na, 1000 किलोग्राम, 500 किलो, इतनी बड़ी मशीन, हैवी वेट वाली जो मशीन्स होती है ना, वो सब लेबरर्स नहीं उठा सकते, मतलब हम जैसे लोग उसे नहीं उठा सकते, वो बहुत हैवी मशीन्स होती है. तो वैसी मशीन्स वी कैन लिफ्ट विद द हेल्प ऑफ क्रेन. यू कैन सी आगे एक ऐसे लटक रहा है ना, उसमें ब्लैक कलर का हुक है. ओके, वो हुक में वो मशीन को रख के वी कैन move it from one place to another place. So crane is useful to move heavy weight machines or anything which is heavy weight from one place to another. ठीक है, आपने देखा होगा कि कार होती है ना, वो ट्रैफिक पुलिस वाले कार को अगर रॉन्ग पार्किंग की है तो उठा के ले जाते हैं. उनके पास भी ऐसा छोटा सा होता है, क्योंकि वो लोग थोड़ी ना टू व्हीलर्स होता है ना, वो लोग उठा के अपने टेम्पो में रख देते हैं, अपने व्हीकल पे रख देते हैं, पर कार थोड़ी उठा के रख सकते हैं वो लोग. तो वो ऐसा ही मशीन यूज करते हैं, एक हुक वाला, और उससे वो कार को कैरी कर सकते हैं, ठीक है, अपने ऑफिस ले जा सकते हैं यूज करके.
Now next is water transport. First vehicle is ship. Ship is also used to move from one place to another place. अगर हमें जाना है तो we can use this mode of transport. Ship. Then we have water scooter. Normally we see water scooter where there is a beach. अगर कोई गोवा घूमने गया होगा तो you have आपने देखा होगा, you have seen such water scooter. गोवा में banana ride भी होते हैं. Okay, it is also called water transport. The next is boat. Then we have submarine. Submarine में क्या difference होता है पता है? Boat है, ship है, वो पानी के ऊपर तैरती है, right? It floats on the water. But submarine में क्या होता है? ये पूरी submarine it goes under the water. Water के नीचे जा सकती है वो. ठीक है? अगर वाटर के नीचे, पानी के नीचे हमें अगर देखना है सी के नीचे क्या है, वहां पे कितने फिश है, वो सब कहां किस पे बैठ के हम जा सकते हैं? वी कैन यूज सबमरीन. ओके, इट इज यूज्ड व्हेन वी वांट टू गो अंडर द वाटर, वाटर के नीचे जाना हो. देन वी हैव यॉट. ये जो व्हीकल है वाटर व्हीकल, उसे हम क्या कहते हैं? यॉट. How we pronounce it? Yacht. Then we have air transport. Air transport मतलब जो हवा में उड़ते हैं. The first is helicopter. आप सबको पता है helicopter. Then we have aeroplane. Aeroplane normally हम air vehicles जो होते हैं ना, they are the fastest mode of transportation. एरोप्लेन है, उस हेलीकॉप्टर है, उसमें बैठ के हम जल्दी पहुंच सकते हैं. जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ से मुंबई जाना है तो बाय कार जाएंगे तो इट विल टेक 10 आवर्स, बाय ट्रेन जाएंगे तो इट विल टेक 7 to 8 आवर्स, बट इफ यू गो बाय प्लेन देन इट विल टेक ओनली 45 मिनट्स. सिर्फ 45 मिनट्स में यू कैन रीच मुंबई. ओके, सो एयर ट्रांसपोर्ट इज द फास्टेस्ट मोड ऑफ द transport to travel from one place to another place. Then we have air balloon. Air balloon में क्या होता है पता है? ये जो ऊपर का portion है ना orange वाला, उसमें gas भरते हैं, हवा भरते हैं बहुत सारी. और फिर यहाँ पे नीचे can you see basket जैसा है, उस basket में सारे खड़े होके and it goes up in the sky. बहुत ऊंचा जाता है वो. ओके, एंड वी कैन सी, हम नीचे जमीन में देख सकते हैं, लैंड वी कैन सी फ्रॉम अबाव, और वो सारी चीजें बहुत छोटी छोटी सी दिखेगी, है ना, क्योंकि हम बहुत ही ऊपर जाएंगे, अप इन द स्काई जाएंगे हम लोग, राइट? तो जो लैंड है वो बहुत छोटी छोटी दिखेंगी, आपको घर तो शायद दिखेगी ही नहीं, ये इतना ऊपर जाता है एयर बलून. ओके, फिर है रोप वे. Ropeway is also a mode of transport. ठीक है, पावागढ़ में है. फिर और कौन सी जगह पे है रोप वे? अच्छा, मैंने आप सबको अनम्यूट कर दिया है, एक मिनट. हाँ, ओके, और कौन सी जगह पे? हाँ, मैं रोप वे में बैठा हूँ. ओके, ओके, हाँ, अच्छा, रोको. हाँ, कृषिव गया है फिर. ओके, आप सब लोग काफी बच्चे, हर्षवर्धन भी गया है, राइट? तो काफी बच्चे रोप वे में बैठे हैं. रोप वे में भी अ स्मॉल डिस्टेंस फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर वी कैन गो विद द हेल्प ऑफ रोप वे. हर जगह नहीं होती है रोप वे, कुछ कुछ जगह है. हाँ, बोलो. रॉकेट. हाँ, रॉकेट. यस यस, तो रोप वे में भी हम ट्रैवल कर सकते हैं. इट्स एयर ट्रांसपोर्ट. रोप वे से भी अगर हम नीचे देखते हैं ना, तो अगर रिवर है तो रिवर, हाउसेस, वो सारी चीजें छोटी छोटी दिखती है ना. नाउ नेक्स्ट इज स्पेसक्राफ्ट. स्पेसक्राफ्ट इज आल्सो एयर ट्रांसपोर्ट. जो इसकी स्टडी करते हैं ना, इसका पूरा एक डिपार्टमेंट होता है स्पेस का,
वो लोग इसमें जाके वहां से स्टडी करते सारी चीजें, रॉकेट्स जाता है, स्पेस क्राफ्ट जाता है और वो सारी चीजें वहां पे स्टडी करते हैं. ओके, नॉर्मल पीपल लाइक अस कि हमें यहाँ से जैसे हम कहीं और जाते हैं उस तरह से वहां नहीं जा सकते, उनके पर्टिकुलर पर्सन होते हैं, वो जो प्रोफेशन जो चूज करते हैं वही बंदे स्पेस क्राफ्ट यूज कर सकते हैं. ओके, सो और एक चीज आप सबको बतानी थी कि जैसे लैंड व्हीकल्स है राइट, सारे लैंड व्हीकल्स किस पे चलते हैं? व्हाट वी पुट इनसाइड, वी पुट फ्यूल राइट. हम फ्यूल डालते हैं ना उसके अंदर, पेट्रोल डालते हैं या तो डीजल डालते हैं राइट. हम टू व्हीलर है तो उसके अंदर हम पेट्रोल डालते हैं, कार है तो पेट्रोल या डीजल जाता है, ट्रक में डीजल जाता है राइट. तो ये सारे व्हीकल्स में फ्यूल जाता है. बट कुछ लैंड व्हीकल ऐसे भी है जो दैट आर इको फ्रेंडली व्हीकल, लाइक कैरिएज है, साइकिल है, बुलक कार्ट है, हॉर्स कार्ट है. ये सारे व्हीकल में कोई भी फ्यूल यूज नहीं होता राइट. हम उसमें पेट्रोल वेट्रोल नहीं डालते हैं. सो इट इज कॉल्ड इको फ्रेंडली व्हीकल्स. ओके, आई होप यू अंडरस्टूड अबाउट ट्रांसपोर्टेशन. Now everyone will open your Blossom course book, page number 99. All of you take out Blossom course book, page number 99, and write today's date. Page number 99, write today's date. What we have to do? यहाँ पे यू कैन सी व्हीकल्स, डिफरेंट डिफरेंट व्हीकल्स, जिसमें लैंड भी है व्हीकल, वाटर व्हीकल भी है, एयर व्हीकल भी है राइट. तो हम यहाँ पे यू कैन सी अल्फाबेट्स एल डब्ल्यू एंड ए. तो जो पिक्चर दिया है वी हैव टू आइडेंटिफाई वेदर इट इज लैंड व्हीकल, इट इज वाटर ट्रांसपोर्ट और इट इज एयर ट्रांसपोर्ट. एंड अकॉर्डिंगली जो फर्स्ट इनिशियल है ना उस पर हम सर्कल करेंगे. लाइक द फर्स्ट वन इज सबमरीन. The first picture is of submarine. And submarine is water transport, right? Submarine is water transport. So what we will do? We are going to circle on W. Water. Is sound of W. So we will circle letter W. Then next is helicopter. Helicopter is air transport. So what we will do? A is the sound of letter A. So we will circle letter A here. Then we have scooter. And it is land vehicle, right? Land. L is sound of letter L. So we will circle letter L. Next is ropeway. Ropeway is air transport. So we will circle letter A. So we will circle letter A. Then we have water scooter. Water scooter itself. It has water in it, so hum kya karenge? It's a water transport. We will circle it in water transport. W pe aapko karna hai, theek hai? Ek minute, huh? Just a minute. So, यहाँ पे हम W पे सर्कल करेंगे. Then we have auto rickshaw. Rickshaw है and it runs on road, so it is a land transport. Then we have bus. It also runs on road, so it is again land transport. Then we have air balloon. Air balloon is air transport. In the name itself, we can identify that it's air transport. Then we have ship. Ship is water transport. Spacecraft.
Next is spacecraft. It's air transport. The next picture is of yacht. Yacht is water transport. And the last picture is of bicycle, and bicycle is land transport. Done. Those who are still doing, please take screenshots so that I can stop sharing it. Okay, I hope everyone is done with this. So now we will quickly move. Now we will quickly move to our parents' involvement activity. That is project of the month. Okay. इस बार जो हमारी एक्टिविटी है उसमें हमें ट्रांसपोर्ट के रिलेटेड बनाना है. सो यू हैव टू पेस्ट पिक्चर्स ऑफ ऑल द थ्री मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट. ओके, फॉर एयर ट्रांसपोर्ट आप एक चार्ट पेपर ले लो या यू कैन टेक A3 साइज पेपर ऑल्सो. और उसमें आप क्या करोगे, आई विल गिव फ्यू आइडियाज. आप ऊपर एयर जैसा मतलब क्लाउड्स बना दो, स्काई कलर कर दो, एंड यू कैन पेस्ट हेलीकॉप्टर पिक्चर्स ऑफ एयर व्हीकल्स लाइक हेलीकॉप्टर, एरोप्लेन, एयर बलून. ओके, देन यू कैन मेक रिवर, सी बनाओ एक विथ ब्लू कलर, एंड देन यू कैन पेस्ट वाटर व्हीकल्स. ओके, लाइक शिप, बोट, दिस यू कैन paste. You must be having pictures of all these things. Then, and the last, you will make a road, or road pe aap vehicles like auto rickshaw, scooter, car, truck, wo sare aap paste kar sakte ho. Okay, you can either make partition horizontally or you can make vertically. Okay, and if you you can use your creativity also for this. Or अगर आप गूगल पे भी सर्च करोगे ना कि इफ यू राइट कि ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट ऑफ ट्रांसपोर्ट DIY ऐसे करके लिखोगे ना तो यू विल गेट एन नंबर ऑफ आइडियाज टू मेक द प्रोजेक्ट. ओके, इज इट क्लियर? इज इट क्लियर एवरीवन?